हेलो गाइस, मैं हूँ मिसबाह और आप लोग देख रहे हैं A1 एवरीथिंग यूट्यूब चैनल। तो गाइस आज हम लोग जा रहे हैं एक वाटरफॉल में। तो आप लोग मेरे साथ ये वीडियो देखिए और बहुत अच्छा सा फील लीजिए एक वाटरफॉल में जाने के बाद कैसा फील होता है। तो गाइस आज हम लोग जा रहे हैं एक ऑटो से। वो ऑटो मेरा दोस्त का है और ये ऑटो लेके हम लोग जा रहे हैं वाटरफॉल में। तो हम लोग जा रहे हैं सिर्फ 5 आदमी और अब बहुत अच्छा से यहाँ पे जाके हम लोग